अस्सलाम वालेकुम बॉयज़, कैसे आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज आपको टाइटल से भी पता चल गया होगा कि व्लॉग जो है वो किस बारे में। तो अभी हम आए हैं चकदरा बाज़ार में और सीन ये है कि हमारा प्लान है आगे की तरफ टूवर्ड्स मिंगोरा एंड आगे जो प्लेसेस आते हैं वहीं पर जो है वो थोड़ा सा राउंड कराना है हमने। तो स्पेशली व्लॉग जो है वो कंप्लीट व्लॉग नहीं है, लेकिन किसी स्वाद के ऊपर एक थोड़ा सा ट्रिब्यूट है। मेरे चैनल पर पहले भी आ चुके हैं, लेकिन खैर ये आपको जो है फिर भी मिल रहा है। तो असल में हम आए हैं गाड़ी पे और अभी बस जुम्मा जो है वो पढ़ लिया हमने और वो सामने हमारी गाड़ी खड़ी हुई है, आप देख सकते हैं उधर। तो बस यहाँ से जो है फ़ौरन निकलते हैं, सही है। तो बॉयज़ अभी का सीन ये है कि हम आए हैं कबल बाज़ार में और यहाँ पर कुछ खाना शाना खाने के लिए यहाँ पर आए हैं, लेकिन देखते हैं क्या मिलता है यहाँ पर। और समोसे खाने का दिल कर रहा था, तो अब हम आए हैं समोसा खाने। अपडेट ये है बॉयज़ कि अभी मैं यहाँ पर आया हूँ कबल के बाज़ार में, तकरीबन कबल की चौक में जो है वो लेफ़्ट टर्न एक रास्ता जाता है, उसी रास्ते से हम आए हैं। तो यहाँ पर ये सामने पंप है, ये चीज़ चेक कर लें यार, ये पौधा बिल्कुल ज़बरदस्त है, पता नहीं क्या है लेकिन बहुत ज़बरदस्त है ये। 3 hours later. सीन कुछ यूँ है, तकरीबन अभी टाइम हो रहा है कितना, 8:47 हो रहे हैं अभी रात के। तो सीन ये है कि हम आए हैं तकरीबन चारबाग, हमने पीछे छोड़ दिए, आगे ख्वाजा खेला बाज़ार है। तो आज ये मौसम आप देख लेना, तो इतना पप्पू हुआ है, हवाएं चल रही हैं और आपको जो है अंदाज़ा हो भी रहा होगा ये क्या है। बात सिर्फ ये है कि आज जो ये ब्लॉग में कंटिन्यू नहीं कर पाया कुछ इश्यूज़ की वजह से, और आज का ब्लॉग जो है वो यहीं पर एंड नहीं होगा। ये सीन सिर्फ, ओ यार क्राउन गया है, क्राउन सिर्फ ये सीन चेंज होगा और कुछ नहीं होगा। और ये सीन कैसे चेंज होगा ये आपको मिलेंगे कल में। तो ये जी चले। अस्सलाम वालेकुम बॉयज़, वेलकम टू अनदर वीडियो, अनदर डे। और ये व्लॉग जो है मैंने कल शुरू किया था, लेकिन आज ये इसको फिर से कंटिन्यू करने जा रहा हूँ। लेकिन ये व्यू आप चेक कर लें यार, बहुत मज़े की सीन्स हैं, बहुत खूबसूरत जो है वो व्यूज़ है। तो ये ज़रा चेक कर लें। वो सामने बिल्कुल मियादम बाज़ार नज़र आ रहा होगा आपको, मैं आपको दिखाते चलूँ, ये वो वाला। और यहाँ इस 3 चोटियों वाले पहाड़ को यहाँ द्रे सुके कहते हैं। द्रे मीन्स 3 और सुके मतलब चोटियाँ। तो ये एक राइट साइड वाला हो गया, ये थोड़ा सा मिड में स्पेस है, फिर ये 2 और हो गए। तो ये वो स्पॉट्स हैं जो हमारे यहाँ घर से दिखाई देते हैं। तो आज का व्लॉग, कल का व्लॉग जो है वो आज ही कंटिन्यू करेंगे। हाँ तो बॉयज़ सीन कुछ यूँ है कि चेंज करवा दिया मैंने, और
अभी निकलने लगे हैं, लेकिन यार व्यू ज़बरदस्त है, व्यू ज़बरदस्त, ये चक्कर है यार। आगे जो है मैदम बाज़ार है और ये रास्ता आप देख ही लें, ये पीछे आपको नज़र आ रहा होगा, ये इस पे काम जारी है। और आज का ये जो वीडियो है यहीं से जो है कंटिन्यू कर रहे हैं, सही है। तो स्टे ट्यून्ड रहिएगा, स्पॉट्स आपको दिखाने हैं यार। स्वाद का एक अलग है, वो एक मज़ा है। या आप देख लें यार, वो सामने हम लूक हैं, बहुत मज़े करवा रहे हैं, चस करवा रही है। बादल भी ज़बरदस्त किस्म के हो रखे हैं। और कल रात में जब हम यहाँ पर आए थे, बहुत ज़्यादा जो है वो सर्दी लग रही थी यहाँ पर। खैर जो भी है, फ़ौरन निकलते हैं, ये सीन्स आपको आते रहेंगे ज़िंदगी में, लेकिन हमने अभी निकलना है, सही है। तो हमारी गाड़ी जो है वो निकल गई है और अभी मैं डोर शोर जो है वो लॉक करके सीधा निकल रहा हूँ। यार इतनी सर्दी है ना, अभी वाइपर जो है हमने चेंज करवा भी दिए और अल्हम्दुलिल्लाह से ये ठीक है। अब सर्दी लग रही है यार, तो अभी चादर जो है वो ओढ़ना पड़ेगा, ज़रूरी हो गया है अभी। जी चादर शादर मैंने उठा ली है गाड़ी से, अब इसको ओढ़ना पड़ेगा।